तो चलिए ये सैमसंग की दूसरी प्रोग्रामिंग स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि देखना पड़ेगा कौन सा सेट है। जी करके कुछ होगा। पहले मैं आइडेंटिफाई कर लेता हूँ कि कितने जीबी की है। स्कैनिंग की है और ये आए हैं रिपेयर के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग हेल्थ रिपोर्ट ले लेते हैं। ठीक है सर, ऑन कीजिए, उसके बाद कॉल कीजिएगा। ठीक है। हाँ सर, ये इसका डंप है या फ्लश फाइल है अपने पास? डंप फाइल नहीं है सर, फ्लश फाइल सेलेक्ट कीजिए। बैक फाइल है सर। हाँ, 4 फाइल वाली फ्लश फाइल है या सिंगल? 4 वाले है सर। चलिए सेलेक्ट कीजिए, फाइल सेलेक्ट कीजिए। G530H है ये। बिट फाइल नहीं है ना सर, बिट फाइल की वजह से नहीं दिखा रहा है। पिट फाइल नहीं है उसकी? नहीं है सर। तो एक मिनट, एक मिनट। 530H यही है ना? नहीं, CSC है वो। तो इसकी 4 फाइल कहाँ है? 4 फाइल आपने बोला। 4 फाइल ही है सर, लेकिन CSC नहीं दिखा रहा ना। वही स्टैक करे सर, बिट फाइल नहीं है उसमें। अच्छा, इसमें वर्जन देखिए कौन सा है। इसका वर्जन देखिए सर कितना है। एक पिट फाइल डाउनलोड कीजिए सर, पिट फाइल। सुन पा रहे हैं सर? हाँ सर। एक पिट डाउनलोड कीजिए इसी मॉडल का, और वर्जन नंबर देख लीजिएगा। एक मिनट सर। जेड 3 एक्सेल से डाउनलोड कीजिए ना। जेड 3 एक्सेल में भी तो होगा पिट फाइल इसकी। सेल्स में बिट फाइल नहीं है सर। पिट फाइल नहीं है? नहीं है सर। आ, देखो सर कौन सा दूँ।
मोहसिन आया यहाँ पे गौर से देखना सर कि ये वर्जन नंबर कौन सा इशू कर रहा है। हाँ यहाँ पे सॉफ्टवेयर वर्जन देखिए कहीं पे दिखा रहा है? नहीं दिखा रहा सर। नहीं दिखा रहा है। एक मिनट, यहाँ पे चलिए राइट करते हैं। इसी होगा भैया, नहीं होता है। तो है इसी का चक्कर में नहीं फिट में ही डालो, फिट में हाँ सर। सिर्फ फिट ही लेता है ना इसमें? चिल्लर करा आगलो एक बस मिनट सर। तो एक 4-5 लोड कर फिट फाइल देना। डाले ना आप? जी जी जी। एक मिनट सर, डीएल फाइल उठाना है ना? जी जी डीएल एक उठाइए। उसको फिट फाइल डालने के बाद डीएल फाइल ना एपी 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 डीएल ठीक है। एपी चाहिए, हाँ एपी चाहिए। हाँ एपी चाहिए, ठीक है। और बीएल को हटा दीजिए, सिर्फ एपी रहने दीजिए। चलिए कुछ टाइम लेगा, इसे होने दीजिए, ठीक है सर। और ये जब हो जाएगा तो इसको चेक एमएमसी करेंगे और इसका फर्मवेयर वर्जन देखेंगे हम लोग कि यू के बाद कितना है। हाँ सर। और ये सर ये भी चेंज नहीं करे ना? सीआईडी आरपी? हाँ नहीं, ये तो फाइल वो हो गया। पिट मैंने डाला ना, हेलो पिट जो डालने के बाद जो समय लिया था वो सारा रिपेयर करने के लिए लिया।
हाँ 200 रुपये लोडिंग में या वो बड़ा वाला बोलता हूँ चलिए ना अदर ईएमएमसी है सर, प्रैक्टिकल करने में कभी चूकिए मत। दो चीज तो करेगा, या कामयाब होगा या कुछ ज्ञान देगा। ठीक है सर। आप कहाँ से हैं सर? कर्नाटक से। कर्नाटक किन, आपके एडमिन कौन थे? हाँ? आपके एडमिन क्या हुआ सर? आपको जो ज्वाइन किए गए थे ग्रुप में, वो किनके द्वारा हुए थे आप? आप ही ने किया है ना? अच्छा मैं ही किया हूँ। ओह मैं भूल गया। जुबैर और मंसूर मेरा ही नाम है तो। अच्छा अच्छा, इसीलिए तो कंफ्यूजन हो रहे हैं। नहीं, तो वीडियो में कमेंट करता हूँ ना मंसूर। अच्छा अच्छा, हम लोग लॉन्ग टाइम साथ चलेंगे सर, क्योंकि अभी तो ईएमसी का हैंडल आप लोग को करने के बाद फिर आगे प्रोसेस में हम चलेंगे। हाँ सर। और अभी जो सबसे ज़्यादा हम लोग को प्रॉब्लम आ रहा है ओरिजिनल आईसी का, हाँ सर। वो भी अवेलेबल करने की कोशिश में है अभी अभी हम, लेकिन टीम मेरी उतनी मजबूत नहीं हुई है जो हम छोड़ के ये आईसी वगैरह का जुगाड़ कर सकें। हाँ सर, वो जुगाड़ का काम नहीं करना ही अच्छा सर। क्या खा रहे हो सर? सुरथी मत खाइए ना। खा लिया कि खाइए। खाना पड़ जाता है सर कभी कभी, गुटखा सिगरेट तो कुछ चलता नहीं, बस यही एगो है जो अभी तक काम खोली नहीं बना पा रहे। अरे करो ना का उसे मिला दो। कल आ जाएगा, दोनों आ जाएगा कल जितना बोलिएगा उतना डलवा देंगे। काल कौन देखा? हम देखे हैं ना, कल दोनों आएगा। कौन सी है वो? आईसी बनाने का प्लेट है। वो जो कैमरा से बात हो रहा है। ये हम लोग का प्रोग्राम चलता है। अच्छा। नहीं पा रहे हैं क्या यार, पुराना यार और क्या नहीं सकता है। टाइम ही नहीं मिल पा रहा। 5 मिनट कौन सी आवाज दे रहा है ये? स्पीकर मोबाइल रखा है क्या? रफ एंड टॉप छोटा वाला वैसा ऐसा? कोई पार्टी नहीं ले जा रहा था दूसरा? 800 रुपया का एगो है। ये 800 रुपये का सिर्फ मोबाइल है। देख लीजिए, पर जानबे करते हैं स्टैंड का हालत। बैटरी तो है ही नहीं। सब लगा हुआ जी। ये बात पता? चालू सेट है। 800 रुपया बोल रहे हैं क्या?
जैसा कि अभी देख रहे हैं प्रोग्राम हो ही रहा है, क्योंकि इजी जी टेक बॉक्स है ये, प्लस नहीं है, तो इसमें थोड़ा स्लो प्रोग्रामिंग होता है। चलिए प्रोग्राम होता है फिर हम दिखाते हैं। हाँ सर, कनेक्ट हो गए हैं। हो रहा है, अभी बहुत स्लो हो रहा है, होने दीजिए। हाँ सर। होने के बाद कॉल करूँगा सर। ठीक है सर, ठीक है, होने के बाद कॉल कीजिए, जब तक मैं देख रहा हूँ। हाँ सर। ओके। अल्ट्रावेयर चालू है तुम्हारा? हाँ, कनेक्ट हो गया, कनेक्ट हो गया है। हाँ, मेरे को नहीं दिख रहा है। नहीं नहीं, कनेक्ट हो गया है। ठीक है। हाँ सर। अगर MI Note 4 का MI Note 4 जी जी, हेलो, हाँ बोलिए। MI Note 4 रेड लाइट आया था। रेड लाइट आया है? हेलो। हाँ, वो मैं क्या किया उसको चेक किया, इमेंसी तो ओके था। EMC ओके था, EMC रिवॉल्व करके डालिए, सेट ऑन हो जाएगा।
नहीं हुआ सर, जी नहीं हुआ। नहीं हुआ तो पावर ऐसी और एक CPU निकाला। नहीं सीपीयू नहीं निकालना था सर। हाँ, रेड लाइट जब भी आए ना तो सबसे पहले ईएमएमसी निकालिए और ईडीएल पॉइंट को शॉर्ट करके देखिए कि 9008 ड्राइवर बना रहा है या नहीं। हाँ, ठीक है, अगर 9008 ड्राइवर बना दिया हाँ, तो ईएमएमसी को चेक कीजिए, सिर्फ आइडेंटिफाई कीजिएगा, पूरा इंट्रोडक्शन आ जाएगा, बस रिवॉल्व करके डाल दीजिएगा और कुछ भी नहीं करना है। कभी कभी ऐसा होता है कि ईएमएमसी जो अंदर में पिन आउट होती है ना कनेक्ट बोर्ड से पीसीबी से, हाँ सर। वो डिस्कनेक्ट हो जाती है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है रेड लाइट की। तो जब भी ये प्रॉब्लम आए तो ईएमएमसी को खोलिए और ईडीएल पिन को शॉर्ट करके यूएसबी लगाइए, 9008 ड्राइवर बना दे, बस ईएमएमसी को रिवॉल्व करके डाल दीजिए। आपकी आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही। रुकिए सर, ये कै जीबी की मेमोरी कार्ड लगाए थे सर? क्या हुआ सर? ये मेमोरी कार्ड कै जीबी की लगाए हुए थे? 4 GB। 4 जीबी है, इसमें पहले था 8 जीबी। 4 GB का। पहले कै जीबी का था? हाँ, 4 GB का ही है। नहीं पहले जो लगी हुई थी इसमें ईएमसी मदरबोर्ड में सैमसंग की G530 में, वो 4 GB की था ना वो भी? नहीं वो 8 जीबी था। नहीं सर, काम करो, इधर देखो। GB है और अभी आप लगाएं 4 जीबी। पहले लगी हुई थी 8 जीबी। हाँ हाँ, इसमें कम से कम 8 जीबी लगाना पड़ेगा। क्या हुआ सर? इस सेट में कम से कम 8 जीबी लगाना पड़ेगा। 8 से ऊपर लगा सकते हैं, नीचे नहीं। आठ से ऊपर। इतना देर काम करे सो भी गया काम से। जी अभी उसको 8 GB का लगाऊं क्या? जी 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 नहीं, एक 20 GB बोल के बता रहा था, वो डाले से चलेगा क्या? उतना महंगा सर क्यों लगाइएगा? कस्टमर पैसा नहीं ना देगा। जो 20 जीबी बता रहा है वो एक्चुअली 32 जीबी है। हाँ, ठीक है, 32 जीबी वाले में कम से कम तो कस्टमर से 2025 तो लीजिएगा ना, और इस सेट में उतना आपको नहीं मिलेगा। नहीं देगा, नहीं देगा वो। तो 8 जीबी अभी आपको मैक्रोमैक्स का बहुत सारे कबारी बोर्ड आपके पास होंगे जिसमें 8 जीबी का होगा। 8 जीबी, हाँ 8 जीबी का बहुत मिलेगा आपको। हाँ, निकालता हूँ सर, निकाल के लगाता हूँ, कल आपको कॉल करता हूँ। ओके सर। हेलो। हाँ सर ओके। और वो हार्डवेयर का बोल रहे थे कुछ? हाँ उसकी ये MI Note 4। तो जैसा कि ये सैमसंग का मॉडल था G530H, जो कि रंग फ्लश हुआ है। रंग फ्लश बोले तो इसमें 8 जीबी की मेमोरी कार्ड लगी हुई थी और भाई साहब ने 4 जीबी की रिप्लेस करके दूसरी ईएमसी लगा दी, जिस पे प्रोग्राम किए तो वो रंग कर गया। तो आप लोग भी इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि जो मोबाइल का मेमोरी होता है, जैसे कि अगर 8 जीबी पहले से लगी हुई है तो कम से कम आपको 8 जीबी लगाना है, उससे कम का नहीं चलेगा, उससे ऊपर का चलेगा। 8 जीबी प्लस होगा तो चलेगा, माइनस होगा तो नहीं चलेगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो ये रंग फ्लश हो गया है, तो कल इनका 8 जीबी का मेमोरी कार्ड लगा करके फिर से हम फ्लश करेंगे और दिखाएंगे आपको कि किस तरीके से प्रोग्राम सक्सेसफुल होती है SM ग्रुप के द्वारा। चलिए फिर हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलेंगे। अगर आप हमारे द्वारा EMC का कोर्स करना चाहते हैं तो 5000 रुपया चार्ज है। ऑनलाइन कोर्स कराते हैं, 5 घंटे का समय लेते हैं, 2 दिन में कंप्लीट कोर्स करते हैं। और साथ में आपको कुछ EMC अगर सेट डेड हो 2-4 EMC से तो भी आप ले सकते हैं भैया। प्रैक्टिकल उस पर आपको सिखाएंगे भी
और आपकी एक आध दो सेट को ज़िंदा भी करेंगे। और साथ में हमारी पेड ग्रुप भी चल रही है। जो बंदे कहीं से EMC का क्लास किए पर सपोर्ट कहीं से नहीं मिलने के कारण वो सीखने के बावजूद भी कुछ नहीं कर सक रहे हैं, तो उनके लिए मेरे पेड ग्रुप में वेलकम है। इसमें 200 रुपया मंथली है और पर सपोर्टेड 50 रुपया है, जितने भी सपोर्ट लेंगे। प्लस पॉइंट इसकी ये है कि ये इस ग्रुप में लॉन्ग टाइम हम लोग को चलना है और लॉन्ग टाइम सपोर्ट करना है। EMC के बाद की भी आगे की प्रोग्राम हम लोग की चिप लेवल की चलेगी, जो कि IC, OG और कॉपी जो मार्केट में अवेलेबल है। तो OG तो एक आध दो दे देते हैं, बाकी डुप्लीकेट को डाल के आप लोग को ठेठ भाषा में बोला जाए तो ठगा जाता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। और SM ग्रुप के द्वारा बहुत जल्द आप लोग को IC की परचेजिंग भी मिलेगी, वो भी OG IC की। अभी मैं इंक्वायरी पे लगा हूँ कि कहाँ से मुझे OG IC अवेलेबल होगी। अगर OG IC मुझे कहीं से अवेलेबल नहीं होगी तो भी मैं अवेलेबल कराऊंगा स्क्रैप बोर्ड से, क्योंकि बहुत सारे स्क्रैप बोर्ड बिक रहे हैं मार्केट में। उससे मैं निकाल के कोशिश करूंगा आप लोग को ओरिजिनल IC देने का। तो फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन जरूर कीजिएगा, चाहे जिस भी लैंड से जहाँ से भी हैं आप, इंडिया या इंडिया से बाहर से भी, क्योंकि बहुत सारे बंदे मेरे पाकिस्तान से भी जुड़े हुए हैं। तो मैं सिर्फ वर्क के नज़र से उसे देखता हूँ, ये नज़र से नहीं देखता हूँ कि वो अदर कंट्री के हैं या मेरे कंट्री के हैं। मैं सभी को सपोर्ट करता हूँ जो इस लाइन से जुड़े हुए हैं। तो आप लोग का भी वेलकम है। अगर EMC का कोर्स किए हुए हैं तो मेरे पेड ग्रुप में ज्वाइन होइए। अगर EMC का कोर्स नहीं किए हुए तो मेरे द्वारा ऑनलाइन आप कोर्स लीजिए और लाइफ टाइम सपोर्ट के साथ ग्रुप को मजबूत कीजिए।